Hello everyone, my name is Pranay Rathi and we would be now discussing with the analysis of the Analyzer CET jo humne kal 23rd December pe liya. First of all, I was very happy to see the attendance for yesterday's tests. Ab sab logo ne bahut enthusiastically wo test diya hai, to mujhe bahut acha laga and I hope ki ye next 11 weeks tak ke aapka enthusiasm utna pura build up, utna pura maintain rehta hai. So that we have a very good score in the final CET. Okay, so I would now be taking 5 sessions for analysis of that test. This is our first session, this is overall paper ka session rahega, ki what type of strategy you should keep or what score ka target rehna chahiye taki kya achieve ho, and various things. And then next 4 sessions rahenge jo har section wise rahenge. First for aptitude, logical reasoning, abstract and verbal. So this first wala session overall paper ka session hai, that we would be having, and the next 4 would be subject wise. Okay, so talking about the paper, jaise ye sabko pata hai briefly, like I'll just write it once again ki hamara 200 questions ka paper hota hai, and we have 4 sections like logical reasoning, abstract reasoning, quantitative aptitude and verbal ability. Logical reasoning 75, I'll quickly write, ye sabko pata hai, quantitative 50 and 50. This is 200 questions ka paper which you need to be solved in 150 minutes. So fast is not a sufficient word, you have to be super fast here. Okay, now many of the students, they keep in mind ek percentile, but it is never like you cannot predict ki kya percentile kis score pe kitna aayega. Like if we have just a quick understanding of the 2017 and 2018 ki jo CET hui, we'll just have a quick look at it. See, 2017 and 2018, we'll just compare the various percentiles ke kya equivalent scores the in these 2 years. Dhyan se, we'll just have a quick understanding so that aapko bahut picture clear hoga ki aapko kaisa score rakhna. Ye sabse pehle जो 2017 का टॉपर था, द हाईएस्ट मार्क्स जिसके पूरे पेपर में आए थे, दैट स्टूड एट 145, उसको 145 थे आउट ऑफ 200. देन जो 2018 में टॉपर हुआ, इट वाज एट 165. आप देख रहे हो टॉपर्स का स्कोर कितने से बढ़ गया, दैट वाज बाय 20 मार्क्स. मैं इस पॉइंट पे आऊंगा, डीपली आऊंगा, दैट हाउ यू विल बी नीडिंग टू प्रिपेयर. देन if you are targeting 99.99 percentile, 99 ki baat nahi ho rahi, 99.99 ki baat ho rahi hai, to you had to score 136 plus marks in the year 2017. Matlab aapke 136 se 145 tak jo bhi score the, you were at 99.99 percentile. And similarly for the 2018, it was 149 plus. And aap 149 से 165 के रेंज में जो भी स्कोर पे आए हो, यू आर एट 99.99 percentile. अगेन द सेम थिंग आप देख रहे हो, जो 99.99 2017 में 136 पे था, नाउ इट इज एट 149 2018 में जो भी हुआ. और अभी तो हमको 2019 की बात करनी रहेगी जो हमारा आगे आएगा. 13 मार्क्स का राइज है फॉर 99.99 percentile. ओके, या इफ समवन इज कीपिंग इन माइंड कि 99 percentile यानी 99 का परसेंटाइल क्रॉस करना है, 99.0102 जो भी ऐसा आएगा, 99 percentile के ऊपर जाना है. तो इन द ईयर 2017 107 मार्क्स वर नीडेड, एंड इन द ईयर 2018 120 मार्क्स वर नीडेड, यानी 13 मार्क्स का तो ये भी राइज है. या सिमिलरली अगर आप 90 percentile का रेंज देखो, तो 90 percentile यहाँ पे 80 मार्क्स पे था और यहाँ पे 90 मार्क्स. कैन यू जस्ट सी द डिफरेंस कि जो 2017 में 80 मार्क्स पे 90 percentile था, यहाँ 90 मार्क्स पे आया. जो यहाँ पे 99 percentile 107 था, यहाँ 120 हुआ, 13 का राइज. और सभी में देख रहे हो आप 99.99 के लिए 13 मार्क्स का राइज है, एंड टॉपर का 20 मार्क्स का राइज है. सो कैन यू प्रेडिक्ट कि 2019 में टॉपर का स्कोर कितना बड़ा आएगा, 99.99 कितने बड़े पे जाएगा, JBIMS का कट ऑफ कितना बढ़ेगा, 99 percentile का रहेगा. जैसे इन द ईयर अभी 2018 का जो भी हुआ, द कट ऑफ फॉर JBIMS ओपन कैटेगरी वाज 140 का कट ऑफ था. तो सी, इट इज़ नॉट लाइक कि वी आर एक्सपेक्टिंग कि 2019 का पेपर ईजी रहेगा या टफ रहेगा. ऑब्वियसली यू कैनॉट प्रिडिक्ट, बट
टू बी ऑन द सेफ जोन, जैसे हर साल सब कुछ राइज ही हो रहा है, पूरे सारे टॉपर्स जो 99 परसेंटाइल 2017 में जो मार्क्स पे था वो बहुत बड़े मार्क्स पे 2018 में, तो देर आर चांसेस 2019 में भी राइज होगा. सो वी हैव टू बी रेडी फॉर द टफेस्ट थिंग्स. तो अब उसके लिए रेडी होने के लिए कैसे ध्यान रखना है, सी सबसे पहले ये जो मैं भी स्ट्रैटेजीज बताऊंगा, दिस इज ओनली फॉर द स्टूडेंट्स दोज हु आर टारगेटिंग JBIMS. 80% 90% 99% भी नहीं, फॉर JBIMS आपको 99.9 के भी ऊपर परसेंटाइल लगते हैं. सो उन लोग ही दे शुड बी फॉलोइंग द पैटर्न कि जो भी आप ये आप JBIMS टारगेट की स्ट्रैटेजी देखोगे. 2018 में अगर 140 था तो देर आर चांसेस, मतलब कि ऑन अ वेरी सेफ साइड रहने के लिए यू शुड बी हैविंग अ टारगेट ऑफ 155. और ये 155 का टारगेट रखने के लिए वी शुड बी कीपिंग इन माइंड अ सिंपल टारगेट ऑफ 160 विच इज अचीवेबल. मैं आपको धीरे धीरे स्ट्रैटेजी बताऊंगा. तो 160 का टारगेट क्यों रखना है, बिकॉज ह्यूमन एफिशिएंसी होती ही ऐसी है कि आपको थोड़ा सा जितना प्लान अप करते हो उससे स्लाइट सा नीचे ही ला के रखते हैं, मे बी से ह्यूमन एफिशिएंसी में कई सारे एरर्स आते ही है. सो कीपिंग इन माइंड अ टारगेट ऑफ 160 वी वुड बी एबल टू गेट 155 एटलीस्ट. 160 मार्क्स का आउट ऑफ 200 टारगेट रखना है विच इज अचीवेबल, मतलब आप बिल्कुल अपन रियलिस्टिक वैल्यूज पर बात करेंगे. एज आई सेड इन द स्टार्टिंग, एकदम कुछ भी वीक बात नहीं होंगी, एवरीथिंग वुड बी ऑन रियलिस्टिक टर्म्स. ये जो आप 200 में से 160 लाना है, मतलब आप 40 क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आप छोड़ सक, मतलब 40 क्वेश्चंस आप अनअटेम्प्टेड या मे बी नहीं पढ़ना है वैसा, बट फिर उसके लिए जो बाकी सब्जेक्ट जो आप पढ़ रहे हो उसकी हाइएस्ट एक्यूरेसी शुड बी रीच. अब ध्यान से देखते हैं कि लाइक हाउ शुड वी कीपिंग. ये जो अपना पेपर होता है लॉजिकल रीजनिंग, एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग, कॉन्स ऑन वर्बल जो 50 मार्क्स का होता है, लाइक इसके हमने अभी जैसे जब चार सेक्शंस आएंगे तो हम एक उसका डीप बाइफर्गेशन भी देखेंगे कि लॉजिकल रीजनिंग में अरेंजमेंट्स पजल्स कितना, सिलोजिज्म्स कितना, क्रिटिकल रीजनिंग कितना, क्वांट्स में डाटा इंटरप्रिटेशन को कितना वेटेज, सीरीज कंप्लीशन, देन वी हैव डेटा कंपेरिजन एंड डेटा सफिशेंसी, बहुत सारी चीज़ें होती है. तो उनका बाइफर्गेशन कैसा होता है वी शुड बी कीपिंग दैट इन माइंड. जैसे देखो मैं आपको एक रियलिस्टिक वैल्यूज पे बताता हूँ कि जो आपको रियलिस्टिक वैल्यूज पे विल टॉक सी. लॉजिकल रीजनिंग 75 मार्क्स का है. कीपिंग इन माइंड अ टारगेट कि मान लो आप 15 सम्स भी रॉन्ग अटेम्प्ट करते हो, 15 सम्स 15. अब ये 15 सम अलग अलग टॉपिक के हो सकते हैं आप लोगों के लिए. किसी के लिए होगा कि क्रिटिकल रीजनिंग वीक हुआ है, किसी के लिए सिलोजिज्म्स माइट बी द थिंग, किसी के लिए अरेंजमेंट्स पजल्स का एक आधा सेट माइट बी द थिंग, बिकॉज हमने देखा है कि टफ लेवल सेट्स के लिए ऐसा नहीं है कि नहीं आते हैं, बट टाइम सफिशेंट नहीं मिलता है. सो सबके लिए वो अलग अलग चीज़ जाएगी. सो लॉजिकल रीजनिंग के जो 75 क्वेश्चंस हैं, जैसे जो मैंने हमारी क्लासरूम की स्ट्रैटेजी बताई थी आप लोगों को, तो वो जो 5 टॉपिक्स होते हैं, मैथमेटिकल इनइक्वालिटीज, सिलोजिज्म्स, कोडिंग डिकोडिंग, इनपुट आउटपुट एंड सो ऑन, ये सब के 25 मार्क्स कहीं नहीं जाते हैं. लाइक 25 में से मैं 24 भी नहीं, आपको मैं से 25 ही बोलता हूँ, बिकॉज वो अचीवेबल चीज़ होती है. बाद में क्रिटिकल रीजनिंग में लोगों का एरर जाता है कि ये अरेंजमेंट पजल्स का आता है बट एक आधा सेट कम हो जाता है. यानी एक सिंपल स्ट्रैटेजी जो 90% लोगों का सेम ही चलता है, बट 10% लोग कभी हो सकते हैं अलग कि सर मेरा ऐसा टॉपिक स्ट्रांग है जो औरों का वीक है, बट मेरा ऐसा टॉपिक वीक है जो औरों का स्ट्रांग है. सो दैट माइट बी अ केस विद 10% कैंडिडेट्स टू. सो कीपिंग इन माइंड द बेस्ट वैल्यू, लॉजिकल रीजनिंग में अगर आप 15 सम्स भी गलत करते हो तो भी यू शुड बी एबल टू गेट 16 मार्क्स. वो मैं आपको अभी जो हमारे चारों सेक्शंस का एनालिसिस होगा एक एक करके उसमें आई वुड बी एक्सप्लेनिंग. फर्स्ट विल टॉक अबाउट क्वांट सेक्शन, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो 50 मार्क्स का सेक्शन है. 10 क्वेश्चंस इज द मैक्स विच यू कैन अफोर्ड टू गेट इट रॉन्ग, दैट मीन्स यू विल बी एबल टू गेट 40 मार्क्स. जैसे मैंने आप लोगों को बैच में भी बताया, 15 मार्क्स जो डाटा, अराउंड 15 मार्क्स जो आपको सीरीज, नंबर सीरीज, डेटा सफिशेंसी एंड डेटा कंपैरिजन पे आते हैं वो कहीं नहीं जाते, लाइक दे नोवेयर गो, बिकॉज एज वी हैव डिस्कस इन द बैचेस, कुछ टॉपिक्स जिनका कंसेप्ट बहुत छोटा है बट लेवल बहुत डेप्थ में है, ये उनमें अगर आपने सफिशेंट अमाउंट ऑफ प्रैक्टिस करी तो उनमें पूरी मास्टरी आती है. मास्टरी मतलब पूरा बंच करेक्ट होता है, 5 के 5, 6 के 6, बंच करेक्ट होता है.
ये जो फिर 10 मार्क्स ड्रॉप किए हुए कंसीडरिंग एक डाटा इंटरप्रिटेशन का पूरा सेट ही गलत हो गया आपका 5-6 क्वेश्चंस का, और मान लो एक आधा सेट मतलब या एरिथमेटिक में से रॉन्ग हो रहा है किसी का या किसी के डीआई का, और एक सेट छूट गया, भले रॉन्ग नहीं बट छूट गया कंसीडरिंग दैट 50 में से 40। एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग, नाउ फॉर दिस एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग मैंने आपको बैचेस में भी बताया कि 25 में से 25 नेल होता है, प्रोवाइडेड आपने जो अपने क्लासरूम में शीट देखी हो देखिए, बट अ वर्स्ट केस सिनेरियो वी विल टेक इट 20, आपके 5 गलत हो गए जो इतने होते नहीं है बिकॉज दिस इज अ बहुत इजी सा सेक्शन होता है। मैंने बैचेस में ही बताया एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग पर अगर आप फोकस नहीं करते हो, ये काफ़ी लोग निग्लेक्ट करते हैं सेक्शन को, ये सबसे स्कोरिंग सेक्शन व्हाट आई पर्सनली फील, यानी इसमें रिटर्न्स हाई होते हैं। रिटर्न्स का मतलब होता है कि आप कम टाइम में ज़्यादा मार्क्स अचीव कर सकते हो, लाइक वी हैव सीन पूरे के पूरे 25 क्वेश्चंस लोग 10-10, 12-12 मिनट्स में सॉल्व करते हैं, अगर आपको फटाफट जो हमने सारे कंसेप्ट देखे रोटेशन रिवॉल्यूशन पूरे क्लियर हुए तो ये 25 में से 20 मार्क्स दिस इज अ मतलब इतना होता ही है इजीली, इससे ज़्यादा ही होता है। आई हैव प्रैक्टिकली सीन लाइक 25 में से 25 भी नेल हुए लास्ट ईयर स्टूडेंट्स के, बट ये वर्स्ट केस पकड़ा है हमने 20। एंड वर्बल एबिलिटी अराउंड 35-40, इसके लिए मल्टीपल वैल्यूज ऐसे लिखे बिकॉज ये वर्बल एबिलिटी सब लोग का अलग अलग होता है। इट इज़ लाइक आई हैव प्रैक्टिकली सीन स्टूडेंट्स जिन्होंने 40 प्लस भी स्कोर किए एंड आई हैव सीन स्टूडेंट्स जो 25 के भी नीचे रहे और बट फिर बाकी पे कोप अप करके पूरी तरह ये स्कोर बैलेंस किया। MBA-CET इज अ एग्जाम जहाँ पे आपको तीन इतने बड़े एडवांटेजेस है दैट यू शुड टेक बेनिफिट ऑफ। सबसे पहला एडवांटेजेस देर इज नो नेगेटिव मार्किंग इन द एग्जाम जो कई सारे एग्जाम्स में होती है। सेकेंड एडवांटेज देर इज नो सेक्शनल टाइम लिमिट, यानी मान लो इफ एनीबडी इज लाइक सर मेरा एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग क्विक हो गया तो ऑब्वियसली यू कैन यूटिलाइज दैट टाइम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लॉजिकल रीजनिंग, जहां भी आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के डीआई कैलकुलेशंस लंबे लग रहे हैं तो आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, या लॉजिकल रीजनिंग का अरेंजमेंट पजल्स का सेट बनने में टाइम लग रहा है उसमें यूज कर सकते हो। सबसे बड़ा एडवांटेज है देयर इज नो सेक्शनल टाइम लिमिट। एंड थर्ड एंड वन ऑफ द बिगेस्ट एडवांटेजेस इज कि देयर इज नो सेक्शनल कट ऑफ, यानी आई हैव लाइक लास्ट ईयर वी हैव हैड स्टूडेंट्स जिन्होंने 99% टाइम लाए हैं इन द एग्जाम्स वर्बल एबिलिटी बिना सॉल्व करे, मतलब वर्बल एबिलिटी नहीं अटेम्प्ट करते, पूरे ऊपर के बेसिस के LR, AR, क्वांट्स इतना स्ट्रॉन्ग कर देते हैं कि 99% क्रॉस होता है 99, बट फिर ऑब्वियसली 99.2 और 99.4 ये परसेंटाइल तक रह जाते हो। आपको चारों सेक्शंस पे थोड़ी बहुत मास्टरी यू विल बी नीडिंग, नॉट अ बिग मास्टरी, एटलीस्ट 4 में से 3 सेक्शंस पे मास्टर और 1 सेक्शन मॉडरेट लेवल का, दैट इज अ थिंग विच ऑल्सो यू कैन अफोर्ड बिकॉज देर इज नो सेक्शनल कट ऑफ। जैसे मान लो इफ एनी कैंडिडेट इज देयर जिसने पूरे लॉजिकल एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्स में 140 मार्क्स लाए है और वर्बल एबिलिटी में 10 मार्क्स ही है सपोज, तो 150 का स्कोर दैट वुड बी अ वेरी गुड स्कोर बिकॉज सेक्शनल कट ऑफ अभी तक के सीटी में नहीं होता है फॉर दिस 17, 18 and 19। सो दिस इज अ थिंग। सो अब जो हम 4 सेशंस देखेंगे दैट वुड बी कि वी वुड बी डिस्कसिंग, सी इफ यू कैन सी ये बहुत ईजी दिख रहा है 75 में से 60 सर, 25 में से 20 आराम से सर, आप 15-15, 10-10 सम्स रॉन्ग करने का स्कोप दे रहे हो, बट ये 75 में से 60 ध्यान से देखना, यू हैव टू रीड बिटवीन द लाइन्स, 15 मार्क्स अगर आप लूज करना अफोर्ड कर सकते हो इसका मतलब ये जो बचे हुए 60 मार्क्स वाले टॉपिक्स है उसमें आपको हाई लेवल की मास्टरी चाहिए, दैट मीन्स पूरा कमांड बैठना चाहिए वो टॉपिक्स के ऊपर। ये 50 में से 40 क्वांट्स दिख रहा है कि 10 मार्क्स ही जा रहे हैं सर, मतलब 40 मार्क्स अचीवेबल है, बट फिर उसके लिए आपको डाटा इंटरप्रिटेशन सीरीज कंप्लीशन एरिथमेटिक सब पे डीप अमाउंट ऑफ कंसेप्ट्स क्लियर मास्टरी चाहिए, एकदम पूरे कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए आप लोग का, एवरीथिंग शुड बी सॉल्व। सो अब जो हम 4 सेशंस देखेंगे फॉर ऑन द सेम लेक्चर कि अब आप लोग का लॉजिकल रीजनिंग में हाउ शुड यू, ये चारों सेक्शंस पे आपने आपका कैसा अटेम्प्ट रखना चाहिए दैट वी वुड बी डिस्कसिंग। थैंक यू।